हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे फ्राइड राइस। आज हम बनाएंगे वेज फ्राइड राइस जो खाने में बहुत ही टेस्टी होगा और बहुत ही आसानी से बहुत ही मज़ेदार फ्राइड राइस बनके तैयार होगा। तो चलिए आज हम देखते हैं वेज फ्राइड राइस बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही बढ़िया कैसे बनते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे 1 लीटर पानी को अच्छे से गर्म होने दूंगी और पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे तेज पत्ता। तो मैं यहाँ पे 3 तेज पत्ता डाल लूंगी और तेज पत्ता के साथ हम डाल देंगे 1 चम्मच सॉल्ट। साथ में हम डाल देंगे हाफ चम्मच नींबू और नींबू की रस अगर आप डालेंगे तो चावल बहुत ही बढ़िया बहुत ही खिला खिला बनेंगे। तो इसलिए यहाँ पे हाफ चम्मच जैसा हम नींबू का रस डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो यहाँ पर मैं 300 ग्राम चावल डाल दूंगी। चावल को हमने भिगो के नहीं रखा है, चावल को हमने बस धो लिया है। तो एक बार हम इसे ऐसे मिला देंगे पानी के साथ और फिर हम इसे मीडियम फ्लेम में उबालने के लिए छोड़ देंगे। चावल को हमें बहुत ज़्यादा नहीं, बस इसे मीडियम ही उबालना है। अगर हम बहुत ज़्यादा उबालेंगे तो चावल बिल्कुल गीला हो जाएगा और फ्राइड राइस जो है बहुत ही खिला खिला नहीं बनेगा। फ्राइड राइस बिल्कुल खिला खिला बनते हैं, तो इसलिए चाट को परफेक्ट पकाना बहुत ज़रूरी है। तो ये आप देख सकते हैं कि चावल हमारा बिल्कुल पक के तैयार है, बहुत बढ़िया। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं उबालना है, तब तो ये बिल्कुल गीला हो जाएगा। तो अब हम इसे एक छन्नी की मदद से अच्छे से छान लेंगे और हम यहाँ पे एक बड़ी थाली लेंगे और उसमें हम चावल को रख देंगे। चावल को हमने बिछा के रख देंगे ताकि चावल जो है वो बहुत ही खिला खिला बने। तो अब देखिए बहुत ही बढ़िया फ्राइड राइस बन के इसमें तैयार होंगे। तो इसलिए इसे हमें एक थाली में रखेंगे ताकि चावल हमारा अच्छे से खिला खिला रहे। इस तरीके से हम छान के सारे चावल को थाली में रख देंगे और फिर हम चलते हैं इसकी अगली प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पे एक पैन रख दूंगी और इसमें हम डाल देंगे 4 टेबलस्पून घी। अगर आप चाहें तो फ्रेश ऑयल में भी कर सकते हैं, लेकिन आप घी डालेंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। और इसमें हम डाल देंगे किशमिश। साथ में हम डाल देंगे काजू। काजू और किशमिश को अच्छे से घी के साथ फ्राई कर लेंगे। किशमिश के अंदर जब घी पूरी तरीके से चले जाएंगे तो किशमिश थोड़ा सा फूल जाएंगे, आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए काजू और किशमिश अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और सेम घी में हम सारी वेजिटेबल फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हम डाल देंगे मटर, कैप्सिकम और कैप्सिकम डालेंगे। साथ में हम डाल देंगे बारीक कटी हुई गाजर। सारी वेजिटेबल को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे और थोड़ा सा घी ऐड कर सकते हैं। तो इसे हम मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। वेजिटेबल को हम बहुत ज़्यादा कुरकुरी नहीं, बस इसे सॉफ्ट फ्राई होना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं वेजिटेबल जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट फ्राई होके तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी मिडिल को हम थोड़ा सा इस तरीके से खाली कर देंगे ताकि इसमें हम बाकी जो मसाला डाली है वो हम डाल सकते हैं। अब हम डाल देंगे हाफ चम्मच ब्लैक पेपर, देंगे 1 चम्मच सोया सॉस और सोया सॉस के बाद हम इसमें डाल देंगे 2 चम्मच टमाटो केचप। और सारे जो हम मसाला इसमें डाले हैं उसमें वेजिटेबल के साथ हम अच्छे से मिलाएंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम डाल देंगे काजू और किशमिश। काजू और किशमिश को भी हम एक बार अच्छे से मिलाएंगे। काजू और किशमिश को भी एक बार अच्छे से मिलाएंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच शुगर। शुगर अगर हम डालेंगे तो इसमें हल्का सा मिठासपन आएगा जो बहुत ही टेस्टी होगा। तो इसे एक बार अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे राइस। तो यहाँ पे हम सारी राइस डाल देंगे और फिर राइस डाल के हम इसे अच्छे से वेजिटेबल के साथ मिलाएंगे ताकि जो वेजिटेबल है हर तरफ हर चावल के साथ अच्छे से मिल जाए और बहुत ही परफेक्ट बहुत ही बढ़िया फ्राइड राइस बन के तैयार हो। तो चावल हमारा बहुत अच्छी बनी है। जिस तरीके से हम अच्छे से मिलाएंगे तो चावल बिल्कुल नहीं टूटेगा। अगर आप को चावल को बहुत ज़्यादा पकाएंगे तब आप जब इसे फ्राई करेंगे तो चावल बिल्कुल टूट जाएगा। इस वजह से चावल को परफेक्ट पकाना बहुत ही ज़रूरी होता है। फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम में हमें इसे फ्राई करनी है, नहीं तो ये तले पे बिल्कुल लग जाएगा।
तो ये हमने सारी वेजिटेबल के साथ राइस को अच्छे से मिला दिया है और फ्राइड राइस बनके तैयार है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि आज की जो फ्राइड राइस है बहुत ही बढ़िया, बहुत ही परफेक्ट बनी है। आप इस तरीके से बनाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही इजी तरीके से आप बना सकते हैं। तो आज की इस खिला खिला फ्राइड राइस की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और हमेशा की तरह अगर आपकी हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।